दोस्तों, ऐसा वीडियो आपने आज तक कभी नहीं देखा होगा। तो ऐसा क्या है इस वीडियो में, चलिए देखते हैं। जब एक बच्चा माँ के पेट में गर्भ धारण करता है, उस समय से लेकर और जब तक बच्चा जन्म लेता है, उस दौरान 9 महीने वो बच्चा किस किस अवस्था से माँ के पेट में पलता है, यह पूरा दृश्य इन मूर्तियों के माध्यम से दर्शाया गया है। और दोस्तों, एक माँ का रिश्ता बहुत ही अनमोल होता है, क्योंकि इस संसार में पहला गुरु माँ ही होती है। जो लोग अपनी माँ से प्यार करते हैं वो कमेंट में लव यू मॉम जरूर लिखें। और रोजाना नॉलेज वीडियो देखने के लिए प्लीज हमें फॉलो जरूर करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें।